हेलो एवरीवन। अब हमने जो फोनिक साउंड पढ़े थे पिछली वीडियो में, अब हम उसके साउंड के ही वर्ड पढ़ेंगे। फोनिक साउंड जैसे ए में आते हैं। अब जैसे एड वर्ड साउंड हो गया, एंड साउंड हो गया, एट साउंड हो गया, एग साउंड हो गया और ऐप साउंड हो गया। तो किस तरीके से इसको पढ़े जाएगा वो हम देखते हैं। जैसे एड वाला पढ़ लेते हैं। LAD लैड, डैड, पैड, सैड, हैड। तो फर्स्ट लेटर हमारा क्या आ रहा है? ले। ला से क्या था? एल था। ए से ए, ड से ड। तो लैड, डैड में डे, ए, डे, डैड। फोनिक में हमने इसको पढ़ा था, डी से डा पढ़ते, तो डैड, पैड, सैड। इसी तरीके से हम ऐसे शब्द पढ़ पाएंगे विद द हेल्प ऑफ फोनिक साउंड। AN साउंड, जैसे PAN पैन, VAN वैन, RAN रैन, CAN कैन, FAN फैन। पैन, प से होता है पी, एन ना से होता है एन। ए की आवाज को पता ही चल गया, PAN पैन। V से होता है वा, ए से ए, एन से ना, तो वैन। ऐसे पढ़ेंगे। एट साउंड, रैट, RAT रैट, BAT बैट, HAT हैट, FAT फैट, MAT मैट। AG साउंड, BAG बैग, LAG लैग, RAG रैग, TAG टैग, GAG गैग। AP साउंड, CAP कैप, TAP टैप, SAP सैप, GAP गैप, MAP मैप। अब हमने ये पढ़ लिया, अब दोबारा से पढ़ते हैं। बैट, कैट, बैन, बैड, डैड, फैड, कैन, फैट, कैप, मैट, पैन, टैग, सेट, मैन, हैट, रैट, मैड, पैड, गैप, डे, पे, हे, बार, कार, बैग, कैन, जार, वार, वॉर, रैप, पैन। अब इसमें AY वर्ड थे, ए, तो इसमें AY हो गया, तो ए ही पढ़ेंगे। डे, पे, हे। फोनिक साउंड में ई साउंड। Practice some more E sound words. ED sound. Fed, Zed, Ted, Wed, Bed. EG sound. Keg, Peg, Reg, Seg, Leg. ET sound. Jet, Met, Get, Set, Let. EN sound. Den, Gen, Hen, Men, Pen. EW sound. Dew, few, new, sew, chew. तो इस तरीके से ये जो वर्ड है फोनिक साउंड के हिसाब से हम ऐसे पढ़ते हैं। आपको लिखना भी आ जाएगा, जो अगर आपको अच्छे से फोनिक साउंड याद होंगे तो आपको साउंड पे ध्यान देना होगा। फेड में जैसे फैसेस, फासेस होता है एफ, एक्सेस ई, डी सेस डा, फेड, जेड, टेड। ऐसे पढ़ेंगे। अब नीचे देख लीजिए इसके। गेट, पेट, लेट, ड्यू, सी, बेड, हैन, मेट, बैग, फेड, नेट, कैग, रेड, 10, सेट, लेग, फ्यू, न्यू, हर, येस, फी, बी, की, सी, फेड, गेट, मैन, वेड, लेग, पेग, wet, get, jet। फोनिक साउंड में आई वर्ड, इन वर्ड, एड वर्ड, इप वर्ड, इट वर्ड, इग वर्ड। कैसे पढ़ेंगे? नाइन, पाइन, लाइन, फाइन, माइन। पिड, लिड, मिड, हिड, डिड। IP साउंड, निप, सिप, किप,
pip, dip, IT sound, bit, pit, sit, hit, kit, IG sound, fig, rig, dig, big, wig. I sound, hit, sit, him, six, pin, sim, hid, big, tin, dip, sin, fit, hig, kid, pig, dig, jig, fin, till, pick, lid, did, pit, bin, bib, win, rid, sit, kid. हमने ये 2 बारी लिख दिया है, बिन और बिन ये 2 बार हो गया और किड भी 2 बार आया है, 1 2 टाइम्स. OT sound, O word, OT sound, pot, not, caught, lot, got. OG sound, log, hog, cog, fog, dog. हमेशा ध्यान रखो जब ओ वर्ड आता है तो हमारा मुंह भी, लिप भी हमारा गोल हो जाता है, तो उसमें ओ की साउंड आता है. ओपी साउंड, पॉप, कॉप, टॉप, मॉप, हॉप. ओडी साउंड, गॉड, नॉड, रॉड, कॉड, पॉड. OE sound, toe, foe, row, ho, woe. Dog, god, rod, got, top, boy, for. Hop, hot, dot, nod, pot, caught, job, box, fox, hog, pop, log, tog, mop, soap, mom, rom, toy, for, pod, pot, dog, fog, hog, log, pot, pod, dot. U sound, up sound, up, tub, tup, pup, cup, sup. यू से इसको पढ़ते हैं आ, इसलिए अ, अप, टप. टुप नहीं पढ़ेंगे, यू नहीं पढ़ेंगे, आ पढ़ेंगे इसको. टप, पप, कप, सप. UN, unsound, pun, fun, gun, bun, sun. Ut sound, cut, butt, nut, hut, gut. UB sound, cub, rub, tub, hub, pub. UG sound, dug, jug, bug, mug, hug. Sound, sun, fun, gun, run, pun, butt. Cut, nut, put, cub, dub, rub, tub, hub, jug, mug, rug, hug. Dug, cup, bud, nun, gum, hum. Cup, pup, sup, dup, rug, hub. Thank you very much. Please like and subscribe my channel. Thank you for watching this video.